إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة والحسنة بعشر أمثالها لا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا زدنا علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي يسر ولا تعسر وتمن بالخير آمين يا رب العالمين. آپ کے سامنے دو آیات مبارکہ سورۃ محمد سے تلاوت کی ہیں اور ایک حدیث مبارکہ بیان کی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے من قرأ حرفا من کتاب اللہ, جس نے پڑھا ایک حرف اللہ کی کتاب سے قرآن سے, فلہ بہ حسنۃ, تو اس ایک حرف کے بدلے اس کو ایک نیکی ملے گی. جس شخص نے ایک حرف پڑھا قرآن مجید سے اس کو ایک حرف کے بدلے نیکی ملے گی. والحسنۃ بعشر امثالہا, اور اس ایک نیکی کو دس کے برابر کر دیا جاتا ہے. یعنی ایک نیکی کے بدلے کتنی ملتی ہیں؟ دس. یعنی ایک حرف پڑھنے سے کتنی نیکیاں ملی؟ دس. لا اقول الف لام میم حرف, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے میں نہیں کہتا کہ الف لام میم ایک حرف ہے, ولیکن لیکن الف حرف, الف ایک حرف ہے, ولام حرف, لام دوسرا ایک حرف ہے, اور میم حرف, میم ایک حرف ہے. یعنی سورۃ البقرۃ اسٹارٹ ہوتی ہے الف لام میم, تو الف لام میم کتنے حرف ہو گئے؟ تین. ایک نہیں ہے یا تین حرف ہو گئے. ایک حرف کے بدلے کتنی نیکیاں ہیں؟ دس. تو الف لام میم کے بدلے کتنی ہو گئی؟ تیس. تو اگر آپ ایک جو لائن ہوتی ہے قرآن کی اس کو کاؤنٹ کریں تو اس میں ایوریج 40 حروف ہوتے ہیں. کتنے؟ 40. مطلب کبھی کم بھی ہوتے ہیں, کبھی زیادہ بھی ہوتے ہیں, 40 تک ہوتے ہیں. تو ایک لائن میں کتنے حروف ہو گئے؟ 40. اور ایک پیج میں کتنی لائنیں ہوتی ہیں, کتنی روز ہوتی ہیں؟ 15. صحیح تھی, 15 روز ہوتی ہیں. تو کتنے ہو گئے؟ 600. اور 600 تو حرف ہیں, اور ہر حرف کا کتنا بدلہ ہے نیکی؟ 10. تو کتنے ہو گئے 600 سے؟ 6000. 6000 نیکیاں ایک پیج پرانے پاک پڑھنے کے لیے. پورا دن بھی ہم کوشش کرتے رہیں تو 6000 نیکیوں تک شاید کوئی پہنچ بھی جائے, لیکن مشکل ہے. اور قرآن کا ایک پیج پڑھنے سے کتنی نیکیاں ہیں؟ 6000. تو یہ ہے اللہ کی کتاب کی فضیلت. اور جب اس کلام کو ہم تجوید قواعد کے ساتھ پڑھیں, جس طرح پڑھنے کا حق ہے اس طرح پڑھنے کا حق ادا کرنے کی کوشش کریں, اور اس کا معنی بھی سمجھ آئے اور اس پہ تدبر بھی کریں, تو پھر نیکیاں تو ملیں گی,
सही तरह जो तजवीद के साथ पढ़ेगा उसको और उसका माना भी समझ में आएगा तो और सवाब है, और उसको गहरी सोच के साथ वो उस पर तदब्बुर करेगा तो कुरान उसकी ज़िंदगी में भी आएगा क्योंकि समझ में आएगा उसको जो पढ़ा। तो बहुत बड़ा अमल है, मामूली सवाब नहीं है, बहुत गैर मामूली सवाब है। तो एक तो मामूल बनाना है कुरान की तिलावत को, ऐसा नहीं कभी पढ़ ली और किसी दिन टाइम नहीं मिला तो नहीं नहीं, एक वक्त होना चाहिए उस पर कुरान की तिलावत करनी है। कोई भी वक्त हो सकता है, बेस्ट वक्त फजर के बाद होता है, सही, क्योंकि उस टाइम पे आप उसको आराम से बांध भी सकते हैं, ठीक है, और कोई काम नहीं होता, फजर की नमाज के बाद सोना होता है या ऑफिस के लिए, लेकिन 10-15 मिनट तो निकाले जा सकते हैं ना एक पेज पढ़ने के लिए, 6000 नेकियां हैं। तो एक और हदीस मुबारका में आता है कि अल्लाह ताला को सबसे महबूब तरीन अमल वो है जो मुसलसल हो, अदवमुहा व इन कल, जिसमें दवाम हो, यानी मुसलसल हो चाहे थोड़ा ही क्यों ना हो। सही, अल्लाह को महबूब तरीन अमल कौन सा है जो मुसलसल हो चाहे थोड़ा हो, सही, कंसिस्टेंसी होनी चाहिए अमल। ऐसा नहीं किसी दिन एक हफ्ते में एक दिन जो है हमने कहा आज तो 1 से 12 पढ़ लिया और अगले 10 दिन तक फिर पढ़ा नहीं। अमल में कंसिस्टेंसी हो चाहे थोड़ा हो, एक पेज पढ़ना है रोज कोई बात नहीं, लेकिन रोजाना होना चाहिए क्योंकि अल्लाह को महबूब मानूल वही है जो कंसिस्टेंट हो, कॉन्स्टेंट हो चाहे थोड़ा ही क्यों, ठीक है। तो एक तो मामूल बनाना है कुरान पढ़ने का, वक्त है कुरान का तो उसका कुरान, कोई शरई उसूल है किसी के पास तो उसकी गुंजाइश है, लेकिन अमूम में मामूल होना चाहिए जो वक्त कुरान की तिलावत का है वो कुरान की तिलावत है। फिर उसको जब पढ़ेंगे हम और फिर तजवीद के साथ पढ़ेंगे तो फिर आप यकीन कीजिए एक पेज पढ़ने के बाद दिल करेगा थोड़ा सा और पढ़ने, सही, क्योंकि कुरान जब पढ़ा जाता है ना तो फिर इंसान को बहुत लज्जत महसूस होती है उसको पढ़ने में। अगर सही तजवीद के कवायद के साथ पढ़ेंगे तो आपका दिल करेगा थोड़ा सा और पढ़ने, सही, और फिर जब समझ भी आने लगेगा तो फिर इंशाल्लाह आप उस स्टेज पे पहुंचेंगे कि आप फील करेंगे कि आप क्या पढ़ रहे हैं और अल्लाह ताला आपसे आपको कुरान में क्या जो मैसेज है वो आपको मिल रहा है और उस पर आप गौर भी करेंगे इंशाल्लाह आपकी ज़िंदगी में भी वो पॉजिटिव असर अंदाज होगा। हमारी कोशिश है इन क्लासेस की यही कि हम तजवीद के कुछ बेसिक कवायद सीखें और ग्रामर के कुछ बेसिक कवायद सीखें ताकि हम कुरान को कुरान की ज़बान में समझ सकें। अल्लाह ताला हमारे लिए आसानी फरमाए और अल्लाह ताला हमसे कबूल फरमाए। हमने लास्ट क्लास में ग्रामर में एराब का टॉपिक शुरू कर लिया था। अगर हम थोड़ा सा रिकैप करें, आज हम ग्रामर को लेते हैं पहले क्योंकि जो एराब का टॉपिक है उसको कोशिश करेंगे हम इंशाल्लाह आज पूरा करें, तो आज हम ग्रामर को लेते हैं। अगर थोड़ा सा रिकैप करें तो हमने इस्म को पढ़ना शुरू किया था, कलमे की 3 इकसाम है, इस्म, फेल और हर्फ। हमने इस्म को पढ़ना शुरू किया और हमने ये कहा कि कोई भी इस्म आपको दिया जाए, कोई भी इस्म, तो आपको 4 बातें जब तक मालूम ना हो जाए उसके मुताबिक आप उसका इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे। पहली चीज़ थी जिन्स, यानी उसका जेंडर, मुदक्कर या मुअन्नस, उसका पहचान तरीका अल्हम्दुलिल्लाह आप सीख चुके हैं। दूसरी चीज़ आपने सीखी आदत, आदत क्या है, वाहिद, मुसन्ना या जमा, तो वो भी अल्हम्दुलिल्लाह बनाना सीख चुके हैं। वाहिद से मुसन्ना कैसे बनता है, वाहिद से जमा सालिम कैसे बनती है, और जमा 2 तरह की होती है, एक जमा सालिम है जो फॉर्मूला बेस्ड है मुसन्ना की तरह, और दूसरी जमा मुकस्सर है जो ब्रोकन प्लूरल कहलाती है, उसका फॉर्मूला नहीं है, कुछ औजान है वो इंशाल्लाह आपके उदय में इजाफा होता रहेगा, डिक्शनरी से आप देखते रहेंगे तो आपको पता चल जाएगा। जो हम पढ़ते हैं ना उसका घर पे रिवीजन बहुत जरूरी है, ठीक है, वरना यहाँ पे तो बात समझ में आ जाती है लेकिन जब आप अगली क्लास में आएंगे ना तो पीछे रह जाएंगे, ज़्यादा टाइम नहीं चाहिए घर पे, ज़्यादा टाइम नहीं चाहिए। अगर आप एक क्लास के बाद 15 मिनट और फिर 15 मिनट 2 दफ़ा दे दें तो बहुत है, रिवीजन बहुत इम्पॉर्टेंट है क्योंकि अगर आप पीछे का आपके काबू में नहीं रहेगा ना तो आगे शायद समझ में आए बात लेकिन वो मज़ा नहीं आएगा, सही, और फिर थोड़ा आगे जाएंगे तो भूलना शुरू हो जाएंगे, फिर मसला शुरू हो जाता है। तो घर पे थोड़ा सा टाइम देना ज़रूरी है, जो होमवर्क मिलता है उसको कर लीजिए, टॉपिक को रिवाइज कर लीजिए, थोड़ा सा होमवर्क होता है उसको कर लीजिए बस, सही, लेकिन ये ज़रूरी है इन क्लासेस के लिए। तो 2 चीज़ों में जिन्स और आदत, तीसरी चीज़ जो हमने पढ़नी शुरू की थी वो थी एराब,
اعراب جملے میں اسم کا سٹیٹس ہوتا ہے وہ بتاتا ہے کہ اسم کس مقام پہ آیا ہے. اچھا اب اس کا استعمال کیسے ہوتا ہے وہ تو ہم نے پڑھنا شروع ہی نہیں کیا. ہم نے پچھلی کلاس میں صرف یہ سیکھا تھا کہ جب بھی اعراب کا ذکر آئے گا تو آپ کے ذہن میں تین باتیں آنی چاہیے کہ ہر اسم کی تین اعرابی حالتیں ہوتی ہیں, رفع, نصب اور جر. کوئی بھی اسم ایسا نہیں ہو سکتا جس کی یہ تین اعرابی حالتیں نہ ہوں. ٹھیک ہے, ہر اسم رفع میں بھی ہوگا, نصب میں بھی ہوگا, جر میں بھی ہوگا. تو اعراب کا نام سنتے ہی سب سے پہلی بات جو ذہن میں آتی ہے وہ رفع, نصب اور جر ہوگی. اچھا جی, اب رفع, نصب اور جر کی ہم نے پہچان سیکھی تھی. پہچان کہ پہچانے کیسے, آئیڈینٹیفائی کیسے کریں کہ جو اسم آیا ہے وہ رفع میں ہے, نصب میں ہے یا جر میں ہے. تو ہم نے جو بات کو کنکلوڈ کیا تھا, ہم نے اس کی بہت ساری مثالیں اور گروپس بنا کے دیکھا تھا, ہم نے جو بات کو کنکلوڈ کیا تھا وہ اس سے کیا تھا کہ اعراب کی پہچان کے دو طریقے ہیں. صحیح. تو ہم وہ جو کنکلوژن والی بات تھی اس کلاس سے, اس بات سے ہم انشاءاللہ آج کی کلاس کو آگے لے کے چلتے ہیں کہ اعراب جو ہے اس کی جو پہچان ہے, اس کے دو طریقے. ٹھیک ہے, دو طریقے ہیں اس کے. پہلا طریقہ کیا ہے, کیسے پہچانیں گے اعراب کو, حرکت سے پہچانیں گے. اسم کی جو آخری حرف کی حرکت ہے, اسم کے جو آخری حرف کی حرکت ہے اس سے آپ اعراب کو پہچانتے ہیں. صحیح ہے. تو حرکت اسم کے آخری حرف کی, اس سے آپ اعراب کو پہچانتے ہیں. اور دوسرا طریقہ کیا ہے جی, ساؤنڈ سے, آواز سے آپ پہچانتے ہیں اعراب. ساؤنڈ سے پہچانتے ہیں, آواز سے پہچانتے ہیں کہ اس اسم کا اعراب کیا ہے. حرکت سے کون کون سے اسماء کا اعراب پہچانا جاتا ہے؟ واحد اسماء جتنے بھی ہوں گے نا, واحد. صحیح جی, واحد اسماء جتنے بھی ہوں گے چاہے وہ مذکر ہو یا مؤنث ہو, واحد اسماء کا اعراب حرکت سے پتہ چلے گا. کیسے؟ جیسے واحد اسم لیتے ہیں کوئی ایک, صحیح, اور دیکھتے ہیں اس کا اعراب پتہ چلتا ہے کہ نہیں. ہم لیتے ہیں جناب ایک واحد اسم مذکر والا لیتے ہیں اور وہ ہم لیتے ہیں زیدن. کیا لیتے ہیں؟ زیدن. تو زیدن کو دیکھ کر آپ کو پتہ چل گیا کہ یہ کون سی عربی حالت ہے, کون سی عربی حالت ہے؟ رفع. تو آپ کو دو پیش نظر آ گئے, دو پیش علامت ہے حالت رفع. اچھا, زیدن کی نسبی حالت کیا ہوگی؟ زیدن. اور جری حالت؟ تو آپ کو ماشاء اللہ بخوبی پتہ چل گیا کہ حرکت سے اعراب کی پہچان کیسے ہوتی ہے. دو پیش ہوں تو وہ رفع ہوتی ہے, صحیح ہے جی, دو زبر ہوں تو نصب ہوتی ہے, اور دو زیر ہوں تو جر ہوتی ہے, صحیح. مؤنث میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے. مؤنث اسم لے لیتے ہیں, ہم لے لیتے ہیں مسلمتن. ہاں جی, مسلمتن مؤنث ہے, مذکر ہے, کیسے پتہ چلا؟ تامر ہوگا. تو آپ کو پتہ چلا, اچھا جی یہ کون سی حالت ہے اعرابی؟ رفع. نصب کیا ہوگا؟ مسلمہ. اور جر کیا ہوگا؟ مسلمہ. آپ نے کہا اچھا جی واحد اسم چاہے مذکر ہو یا مؤنث اس کا اعراب حرکت سے پتہ چل جائے گا. دو پیش علامتیں رفع کی, دو زبر علامتیں نصب کی, اور دو زیر علامتیں جر کی. اس کے بعد اور کون سا اسم ہے جس کا اعراب اس کے حرف کی آخری حرکت سے پتہ چل جاتا ہے؟ اس کے آخری حرف کی حرکت سے پتہ چل جاتا ہے. صحیح جی, تو اس کا مطلب یہ ہوا دوسرا جو کیٹیگری ہے جمع مکسر. صحیح جی, مذکر ہو یا مؤنث ہو, مذکر ہو یا مؤنث ہو اس کا اعراب حرکت سے پتہ چل جائے گا. اچھا جی, کیسے؟ کوئی مثال؟ بالکل جناب, جیسے ہم لیتے ہیں, ٹھیک ہے, ہم لیتے ہیں ایک سادی مثال کتبن. صحیح, کتاب کی جمع ہے کتبن. تو کتبن کو آپ کو دیکھتے ہی پتہ چل گیا یہ کون سی عربی حالت ہے؟ رفع. کیوں؟ دو پیش نظر آ گئے. آگے چلیں جی, کتبن کا نصب کیا بنے گا؟ کتبن.
और हमने एक बात सीखी थी कि जब जब हम दो जबर लगाते हैं तो एक अलिफ लग जाता है। इस टॉपिक को इंशाल्लाह हम डिटेल में देखेंगे, कब लगता है और कब। कुतुब, कुतुब से कुतुब बन हो गया नस्बी और जरी क्या होगी? कुतुब बिन, कुतुब बिन। तो आपको पता चला जमा मुकस्सर इसम मुज़क्कर हो तो उसका भी एराब उस इसम के आखिरी हर्फ की हरकत से पता चल जाता है। इसी तरह मुअन्नस इसम होता है, कोई ले लीजिए, आप ले लीजिए निसाउन। अब निसाउन जो है जमा मुकस्सर है, इसका वाहिद पता है क्या है? इमरातुन। क्या है? इमरातुन। एक और फिर निसाउन, निसा निसा अन और निसा इन। आपने कहा अच्छा, तो मालूम ये हुआ कि जमा मुकसर चाहे मुजक्कर हो चाहे मोनस हो उसका इस्म उसका एराब किससे पता चलेगा? हरकत से। तो हरकत से जो एराब पता चलते हैं वो कौन से हैं? वाहिद इस्म का चाहे मुजक्कर मोनस हो चाहे जमा और दूसरा जमा मुकसर का मुजक्कर हो या मोनस हो, एराब आपको पता चलेगा उसके आखिरी इस उसके आखिरी हर्फ की हरकत से। दो पेश हो तो रफा, दो जबर हो तो और दो ज़ेर हो तो जर। अभी हमने सिर्फ पहचान सीखी है, ठीक है जी। उसके बाद साउंड वाले कौन कौन से हैं? साउंड से किसका एराब पता चलता है? मुसन्ना। मुसन्ना मुजक्कर हो या मोनस हो, सही है जी, मुजक्कर हो या मोनस हो उसका एराब किससे बदलता है? साउंड से, सही थी साउंड। अच्छा क्या साउंड है? आनी और नहीं, माशाल्लाह ये साउंड बिल्कुल याद होनी चाहिए हमें। अब हम बनाते हैं मुसन्ना इसम को और फिर देखते हैं हमें पता चला या नहीं पता चला। हम एक इसम लेते हैं, सादा सा लेते हैं बिल्कुल, हम लेते हैं वलद उनसे बनाए, वलद उनसे, वलद यानी एक लड़का, ठीक है। तो वलद उनसे मुसन्ना क्या बनेगा? वलदानी, सही, भूले नहीं, फॉर्मूला क्या है? वलदुन मुसन्ना बनाना है, तन्वीन अडाई, फतह लगाई, आने लगा दी, वलदानी, सही है जी, वलदानी। तो वलदानी, वलदानी में क्या हरकत से एराब पता चल सकता है? चल सकता है। वलदानी कौन सी अराबी आदत है? रफा है। तो अगर कोई बोले जी हरकत से पता चलता है तो उसमें तो ज़ेर आ रही है, इसको तो जर होना चाहिए था, है ना? लेकिन ऐसा नहीं है, मुसन्ना का एराब हरकत से पता नहीं चलता, साउंड से बदलता। तो आनी साउंड किसकी है? रफा की। नसब की साउंड क्या है? नहीं, नहीं। तो क्या हो जाएगा? वाला नहीं, सही है जी। और जर भी क्या है? वाला नहीं। तो नसब और जर सेम है, नसब और जर सेम है, वलदानी वलदैनी वलदैनी। मौनस इसम ले लीजिए जी, वहां आपने मुस्लिमतुन बना था, यहां मुस्लिमतुन का जो है मुसन्ना बना दीजिए, क्या बनेगा? मुस्लिमतानी। तो आपने कहा अच्छा जी, फिर जो है वो जो आनी साउंड है वो किसकी है? मुसन्ना की है। और आनी साउंड कौन सी हालत है अरब की? रफा। नसब और जर क्या बनेगी? मुस्लिमा तैन, सही है जी, मुस्लिमा तैन और मुस्लिमा तैन। तो पता चला आनी और ऐनी साउंड जो है वो किसकी है? मुसन्ना की, आनी रफा में और नसब और जर में ऐनी। अब देखें हम बोलते हैं रियाल का मुसन्ना बनाए, एक रियाल है उसका मुसन्ना बनाए, क्या बनेगा? क्यों रियाल है? भाई रफा तो बनाए पहले, डायरेक्ट नसब और जर में जा रहे, रियालानी, सही है जी। और नसब और जर में क्या? रियालैनी और रियालैनी, उसको वक्फ करके बोल देते रियालैनी। वो नसब और जर है जो हम इस्तेमाल करते फिरते हैं, सही है, लेकिन हमें नहीं पता वो क्या है और वो क्यों नसब और जर में, ये भी नहीं पता। तो ये सब इंशाल्लाह हमें इस क्लास में पता चलेगा, लेकिन आज हमें पता चल गया कि हम जो है वो नसब या जर दोनों में से कोई एक यूज करते हैं और क्यों करते हैं ये नहीं पता। रियालैन क्या है? रिया नहीं है वो असल, सही है, नफा रही नहीं है, नसब या जर है, सही है। आगे जी, आगे दूसरा कौन सा इसम है जो साउंड से पता चलता है? कौन सा रह गया? वाहिद हो गया, मुसन्ना हो गया, जमा में मुकसर हो गया, क्या रह गया? जमा सारे।
तो जमा सालिम जो है चाहे मुज़क्कर हो या चाहे मुअन्नस हो साउंड से ही पता चलेगा। जमा सालिम मुज़क्कर की क्या साउंड है? ऊना। सही थी, क्या साउंड है? ऊना। तो फॉर एग्जांपल अगर एक वाहिद से मैं सालिह सालिहुन एक साल है उसका जमा हो तो क्या बनेगा? सालिहुना। तो पता चला ऊना साउंड जो है वो किसकी है? ऊना साउंड किसकी है? रफा की है जमा सालिम मुज़क्कर में। और इसकी नसब और जर क्या होगी? ऊना ईना ईना। तो सवाले मुन्ना से क्या हो जाएगा? सवाले मुन्ना। सही है। और इस्तेमाल तो बहुत करते हैं लेकिन हमें ये नहीं पता होता कि अरबी हालत क्या है और क्यों है। ठीक है, तो अभी हमने क्यों को तो नहीं सीखना लेकिन क्या है ये अभी सीख जाना है। आपने पहचान करनी है रफा है नसब है के जर है, ये पहचान पक्की होनी चाहिए। ठीक है। अच्छा जी, अब आइए मुअन्नस। मुअन्नस जो है उसकी कोई मिसाल ले लीजिए। अगर हम इसकी मिसाल लें कुछ डिफरेंट इसम लेते हैं ताकि ज्यादा से ज्यादा आसमान के सामने आ जाए। ठीक है, हम लेते हैं एक इसमें आबिदुन। आबिदुन का मुअन्नस क्या बनेगा? आबिदा। अच्छा, आबिदतुन से जमा सालिम बनानी। क्या साउंड है जी? क्या फॉर्मूला है? क्या फॉर्मूला है? ता मरूदा हटा दें, आतुन लगा दें, क्या बना? आबिदा। तो आपने बनाया आबिदा, आबिदातुन। आतुन किसकी साउंड है? रफा की साउंड है। और जर और नसब की साउंड क्या है? हाँ जी, क्या है? आबिदतिन। आतिन साउंड है नसब की भी और जर की। आतुन आतिन आतिन। तो चार साउंड है जो आपको याद करनी, चार भी नहीं तीन है। सही जी, आनी आईनी आईनी, आनी आईनी आईनी, ये तो सेम हो गए। ऊना ईना ईना, आतुन आतिन आतिन, तीन साउंड आते हैं। सही है। मुसन्ना की रफा की क्या साउंड है? आनी। नसब और जर की क्या है? आईनी। जमा सालिम मुज़क्कर की रफा की क्या साउंड है? ऊना। नसब और जर की क्या साउंड है? मुअन्नस जमा सालिम रफा की क्या साउंड है? आतुन। और नसब और जर की आतिन। ये तीन साउंड आपके टिप्स पे होनी चाहिए फिंगर टिप्स पे, तो फिर इंशाल्लाह आपके लिए एराब का टॉपिक बहुत आसान हो जाएगा। ठीक है, तो पता चला कि एराब की पहचान या तो हरकत से होगी या साउंड से होगी। हरकत से कब होगी? जब इसम वाहिद हो या जमा मुकसर हो। साउंड से कब होगी? जब मुसन्ना हो या जमा सालिम हो चाहे मुज़क्कर हो। ठीक है। अच्छा, अब मैं आपके सामने कुछ अस्मा लिखता हूँ, आपने सबने नहीं बोलना, हाथ उठाना है जिसको मालूम है। सही है, आपने मुझे ये बताना है सबसे पहले कि इस्म वाहिद है मुसन्ना है या जमा है। सबसे पहले ये बताना है वाहिद है मुसन्ना है या जमा है। फिर ये बताना है जमा है तो सालिम है या मुकसर है। ठीक है, फिर ये बताना है मुज़क्कर है या मुअन्नस है। और फिर ये फाइनली बताना है कि उसका एराब क्या है, रफा है नसब है या जर। स्टेप बाय स्टेप। सही, तो हम यहाँ पे एक एक करके आसमा लेते हैं, बहुत आसान जी।
देखिए जी, ये जो स्केच आपके सामने आता है ना, बहुत यूजफुल है, सही है, क्योंकि इसमें समराइज हो गया पूरा टॉपिक, ठीक है। लेकिन जो हम बात करते हैं, सही है, वो आपको लिखनी पड़ेगी, सही, क्योंकि हर चीज़ तो बोर्ड पे नहीं लिखी जा सकती। तो उस आइडिया आपको स्केच से आ जाएगा, लेकिन कुछ हिंट्स आपको लिखनी पड़ेगी। जैसे हम बोलते हैं कि यार आपकी पहचान हरकत से होगी, किस केस में, जो भी हमने बात की, तो थोड़े थोड़े नोट भी आपको लेने पड़ेंगे। अच्छा जी, तो हम जो है वो एराब की पहचान करेंगे इंशाल्लाह। हमने सूरह मुहम्मद की दो आयत तिलावत की थी, उनसे उनकी उनमें जो अस्मा इस्तेमाल हुए उनसे करेंगे। अफमन काना अला बयिनतिन मिन रब्बिही कमन ज़ुय्यिना लहू सूउ अमलिही वत्तबअऊ अहवाअहुम। पहले एक आसान जो तर्जुमा है, इंटरप्रिटेशन ऑफ द मीनिंग है, अफमन काना अला बयिनतिन मिन रब्बिही, क्या वो जो अपने रब की तरफ से एक वाज़े खुले रास्ते पर है, हो सकता है उसकी तरह ज़ुय्यिना लहू सूउ अमलिही, जिसके लिए मुज़य्यन कर दिया गया हो उसका बुरा अमल, वत्तबअऊ अहवाअहुम, और वो इत्तबा करता हो अपनी ख्वाहिशों को। तो एक सवाल है, क्या वो दो ऐसे शख्स बराबर हो सकते हैं जिसमें एक जो है वो अपने रब की तरफ से खुले वाजे रास्ते पर हो और दूसरा जिसके लिए उसका बुरा अमल मुज़य्यन कर दिया गया हो, क्या दोनों बराबर हो सकते हैं? देखिए होता क्या है जनाब, होता ही है कि जब इंसान बुराई करता है, बुराई करता है, हदीस में भी आता है, तो उसके दिल पे काला धब्बा रहता है छोटा सा, फिर बुराई करता है तो बढ़ जाता है, तौबा कर लेता है मिट जाता है, नहीं तौबा करता तो वो बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, और एक वक्त ऐसा आता है कि पूरा दिल जो है वो सियाह हो जाता है। तो वो स्टेज जब हो जाए तो फिर क्या होता है, जो बुरा अमल होता है ना वो अच्छा लग रहा होता है, सही है, इंसान बुरा मत करता समझता है क्या जबरदस्त काम किया है। तो क्या वो दो लोग बराबर हो सकते हैं? अब आगे अल्लाह ताला ने मिसाल बयान फरमाई, मसलुल जन्नति अल्लती वईदल मुत्तकून, मिसाल है उस जन्नत की जो मुत्तकियों के लिए, परहेजगारों के लिए तैयार की गई है। अन फीहा अनहारुम मिन माइन गैर आसिन, उसमें नहरें हैं उस पानी की जिसमें बू नहीं होती। देखिए दुनिया का बेहतरीन से बेहतरीन पानी भी आप ले लें, उसको आप खोल के रख दें तो उसमें कुछ अरसे बाद स्मेल आ जाती है, वो पीने जैसा नहीं रहता। लेकिन जन्नत में जो पानी होगा उसकी नहरें बहती रहेंगी, जन्नती जैसे चाहेंगे और नहरों को अपने साथ लेकर चलेंगे, सही है जी, और उनमें कभी भी बू नहीं। وَأَنْهَارٌ مِّن لَّبَنٍ لَّمْ يَتَغَيَّرْ طَعْمُهُ, और उसमें नहरें होंगी दूध की जिसका जो मजा है वो कभी नहीं बदलेगा, सही है, वरना दूध क्या होता है, दो दिन बाद उसका टेस्ट चेंज हो जाता है, फिर वो खराब हो जाता है, बिल्कुल इस्तेमाल के काबिल नहीं रहता। वो जो दूध की नहरें होंगी उनका मजा कभी भी नहीं बदलेगा। وَأَنْهَارٌ مِّن خَمْرٍ لَّذَّةٍ لِّلشَّارِبِينَ, और नहरें होंगी शराब की जो सरासर, जिसमें जो पीने वाले हैं उनके लिए लज्जत होगी बहुत। वह अनहार मिन असल मुसफ़ा, और नहरें होंगी शहद की साफ की हुई, जो मुसफ़ा शहद है उसकी नहरें होंगी, शहद की भी नहरें होंगी जन्नत में। वलहुम फीहा मिन कुल्लि थमरात, और उनके लिए उसमें जन्नत में हर तरह के, हर तरह के मेवे होंगे। وَمَغْفِرَتُ مِنْ رَبِّهِمْ, और उनके रब की तरफ से मग़फ़िरत होगी, सब उनके रब की तरफ से बख्शिश, ये सबसे बड़ी नेमत है। अच्छा, अब ये मिसाल बयान हो गई किनके लिए, अल-मुत्तकीन, सही है, जो अल-मुत्तकून है ना उनके लिए मिसाल बयान हो गई। अब आगे फिर कंपैरिजन आ रहा है, जैसे पहली आयत में كَمَنْ هُوَ خَالِدٌ فِي النَّارِ وَسُقُوا مَاءً حَمِيمًا فَقَطَّعَ أَمْعَاءَهُمْ, क्या हो सकता है उसकी तरह, मुत्तकी जो जन्नत में जाएगा जिसके लिए सब है, क्या उसकी तरह हो सकता है कौन, जो हमेशा जहन्नुम में रहेगा, हमेशा आग में रहेगा, वसुकू, और पिलाया जाएगा, मान हमीमा, गर्म पानी, खोलता हुआ पानी, फ़क़त्तअ अमआहुम, और वो पानी जो होगा गर्म खोलता हुआ वो काट देगा उसकी अंतड़ियां, जो पेट की आंतें हैं उसको काट डालेगा, क्या ये दोनों बराबर हो सकते हैं? नहीं हो सकते।
तो ये जो दो आयत हैं इसमें से मैं आपके सामने कुछ अस्मा लिखूंगा, आपने मुझे एक एक करके बताना है और हाथ उठाना है, सब एक साथ नहीं बोलेंगे। कोशिश करिए पार्टिसिपेट करने की, ज़्यादा से ज़्यादा बहुत आसान है, कोई टेस्ट नहीं आपका, आप पार्टिसिपेट करेंगे तो इंशाल्लाह आपका फायदा होगा। पहला लेसन जो हम इसमें से ले लेते हैं, इन आयात से वो लेते हैं, अफमन काना अला बय्यिनतिन। तो मैं आपके सामने इसम लिखता हूँ बय्यिनतिन, क्या इसम लिखता हूँ मैं आपके सामने बय्यिनतिन। बय्यिनतिन जो है ना उसमें सबसे पहले आपने क्या लिखना है, वाहिद है, मुसन्ना है या जमा है, सही। फिर आपने बताना है मुज़क्कर है कि मुअन्नस है, और फिर बता देना उसका इराब क्या, बहुत आसान है। हाँ जी, हाथ उठाइए, वाहिद, मुसन्ना या जमा। जी आपसे शुरू करते हैं, आप अपना नाम भी बता दीजिए, आज थोड़े नाम भी मालूम है। मोहम्मद बरकात, ठीक है जी, आपका जो नाम है उसमें आगे बरकात जो है वो जमा सालिम मुअन्नस है, चलिए ऐसे ही है तो एक, ठीक है जी। बय्यिनतिन सबसे पहले बता दें वाहिद है, मुसन्ना या जमा है, वाहिद है, कैसे पता चला आपको, ता मरबूत है जी इसमें, ठीक है जी, माशाल्लाह एक्सीलेंट। तो वाहिद मुअन्नस जो है उसकी अलामत है ता मरबूत, तो मुअन्नस भी हमने खुद ही डिस्कस कर लिया, मुज़क्कर या मुअन्नस क्या है, मुअन्नस, क्यों ता मरबूत है तो मुअन्नस हो गया, वाहिद है मुअन्नस है, एराब क्या है जी इसका, जर है, माशाल्लाह। ये देखिए जी, मुस्लिमतुन मुस्लिमतन मुस्लिमतिन, हालत जर है वाहिद मुअन्नस की, बय्यिनतुन बय्यिनतन बय्यिनतिन, पहचान करनी है माशाल्लाह आपने, जैसे मुहम्मद बरकात ने अभी पहचान की, यही हमारी इस क्लास का भी मकसद है। अभी हमने ये नहीं मालूम करना जर में आया क्यों, वो हम इंशाल्लाह सीखेंगे आगे चलकर। तो माशाल्लाह जबरदस्त आंसर है, अब हम आगे चलते हैं, मतलब वाज़े खुला हुआ, खुली हुआ। आगे आ रहे हैं, मसलुल जन्नति लती वईदल मुत्तकून, अल मुत्तकून है, लेकिन मैं आपके सामने मुत्तकून लिख रहा हूँ, क्योंकि अभी हमने अल जो है पढ़ा नहीं है, तो अभी हम उसको अल नहीं लिखते, हम लिखते हैं मुत्तकूना, मुत्तकूना। जी नाम बताइए, अब्दुल नासिर, माशाल्लाह। हाँ जी, देखें जी इसमें आपने क्या किया, आपने इसको साउंड से पहचान लिया क्या है, सही, ऊना साउंड है ना, ऊना साउंड किसकी है, जमा साले मुज़क्कर की, सालिहूना मुस्लिमूना सही, आबिदूना मुत्तकूना, सही है जी, मुत्तकून मुत्तकूना। अब मुत्तकूना जो है जमा साले मुज़क्कर है, सही है जी, माशाल्लाह। एराब क्या है, रफा, कैसे, ऊना साउंड जो है वो रफा की है, तो नसब और जर क्या बनेगा, सब आप बताइए अब्दुल वासिर, मुत्तकूना मुत्तकीना मुत्तकीना, ऊना ईना ईना। आपने करना क्या है, यहाँ पे तो हम एक ही लिख रहे हैं, लेकिन आप अपने पास एक चार्ट बना लीजिए, आप अपने पास अपनी जो बुक्स है उसमें एक चार्ट बना लीजिए, और उसमें इस तरह से बनाइए कि इस्म यहाँ लिख लीजिए जो भी आ रहा है, जैसे बय्यिना मुत्तकूना, और उसके बाद यहाँ पे लिखिए, ठीक है जी, यहाँ पे आपने क्या लिखना है, आपने लिखना है वाहिद मुसन्ना या जमा क्या है, ये लिखना है, फिर वाहिद है मुसन्ना या जमा है, फिर आपने लिखना है मुज़क्कर है कि मुअन्नस है, ठीक है, मुज़क्कर है या मुअन्नस है, और फिर आपने लिखना है इसका हालत है रफा क्या, नसब और जर। फॉर एग्जाम्पल इन्होंने कहा कि जो जन्नत बय्यिनतिन था वो जर में था, तो आप यहाँ लिखिए उसको बय्यिनतिन के लिए, मैं आपको इसको फिल कर देता हूँ, यहाँ आप लिखेंगे बय्यिनतिन, जो आपके सामने मिसाल आई है सूरह मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आयत मुबारक जो दो हमने पढ़ी उनसे, बय्यिनतिन बय्यिनतिन आपने लिख लिया, फिर आपने कहा जी वाहिद हो गया ये सिर्फ, फिर आपने कहा मुअन्नस हो गया, तामरबूत आ गई इसमें, फिर आपने कहा कि ये हालत जर में है क्योंकि ज़ेर है, वाहिद इसम की जाए मुज़क्कर और मुअन्नस जो एराब हरकत से पता चलती है, और हरकत दो ज़ेर हैं, तो ये हालत जर हो गई, तो आपने यहाँ लिख लिया बय्यिनतिन, लेकिन यहाँ पे बात पूरी नहीं हुई, आप इसकी रफा और नसब भी लिखें बय्यिनतुन बय्यिनतन, वाज़े। तो ये टेबल बना लीजिए सब अपनी बुक्स में,
ठीक है, और जो हम अस्मा डिस्कस करें उसके लिए टेबल अभी के अभी फिल करते जाइए, जैसे यहां तक आप पहुंच जाएंगे जब वाहिद मोनस, क्योंकि तो हम अभी डिस्कस कर रहे हैं ना, और जर ये अभी लिख लिया, बाकी रह गया नसब और रफा, तो ये होमवर्क हो गया, इस टेबल को कंप्लीट कर। सही, दूसरे के लिए भी भर लेता हूं आपके सामने, मुत्तकूना, तो आपने यहां लिख दिया मुत्तकूना, सही आपने लिख दिया मुत्तकूना, मुत्तकूना जी आपने कहा जमा सालिम है, ऊना साउंड आ रही है, मुजक्कर है, ऊना साउंड मुजक्कर की होती है। एराबी हालत कौन सी बताई अब्दुल बासित ने, हाँ जी रफा, तो आपने रफा में लिख दिया मुत्तकूना, और नसब और जर मुत्तकीना मुत्तकीना हुआ आपका होमवर्क। सही है जी, टेबल को कंप्लीट करना हुआ आपका होमवर्क। चलिए जी आगे, बना लिया सबने, चले आगे, ये बना रहे कोई अभी, ठीक है जी। अगला इस्म है फीहा अनहारुन, फीहा अनहारुन, ठीक है जी। तो अगला इस्म आपके सामने लिखते हैं अनहारुन, अनहारुन, हाँ जी हाल डालिए अभी आपसे पूछते हैं जी, मोहम्मद आसिफ, मोहम्मद नासिर जी, मोहम्मद नासिर, हमें बता दीजिए सबसे पहले जमा सालिम है, जमा सालिम की तो साउंड है ऊना ईना, आतुन आतिन, इसमें कौन सी साउंड है, आतुन है इसमें, आतुन मोहन्नस में तो आतुन आता है ना, जमा सालिम है आतुन आता है ना, सही है, तो इसमें कोई साउंड है नहीं है ना, ऊना ईना कोई भी नहीं है, आतुन आतिन कुछ भी नहीं है, तो बदले जमा सालिम तो नहीं हो सकता, ये तो कंफर्म हो गया, क्लियर हो गया, सही है। तो या तो ये अच्छा मुसन्ना भी हो सकता ना, आने है ना ऐनी है, तो या तो वाहिद होगा या जमा मुकसर होगा, ठीक है। तो अभी वोकैबुलरी हमारी इतनी नहीं है, तो मैं आपको बता देता हूँ कि इसका जो वाहिद है वो तो नहरुन होता है, सही है, जो नहर नहर होती है, तो ये क्या होगा फिर, जमा मुकसर होगा, और ये बात भी कंफर्म हो गई कि वाहिद और जमा मुकसर का एराब एक ही तरह चलता है, सही है। वाहिद से भी तनवीन आती है, यानी दो जबर दो पेश दो ज़ेर आते हैं, ये देखें, और जमा मुकसर में भी दो जबर दो पेश और दो ज़ेर अमूमन आया करते हैं। तो आपने कहा अच्छा जी जमा हो गया, और जमा कौन सा, जमा मुकसर हो गया, मुज़क्कर है मुअन्नस है, उर्दू में नहीं सोचिएगा ना, बोलेंगे नहर तो बहती है तो मुअन्नस बोलते हैं, सही है, उर्दू में नहीं सोचना, जो मुअन्नस के रूल्स हैं उसमें से गुजारे इसको, सही है। क्या इसका कोई हकीकी मुज़क्कर होता है नहर का, नहीं, नहीं। क्या इसमें कोई अलामत है मुअन्नस की, नहीं, नहीं, नहीं है। क्या अरब इसको मुअन्नस मानते हैं, आप बोले पता नहीं, जो मैंने आपको बताया उसमें है, है हवाओं के नाम, सही, हवाओं के नाम है, मुल्कों के नाम है, शराबों के नाम है, नहरों के नाम, सही है। तो आपने कहा जी मुज़क्कर हो गया, सही है, ठीक है, क्लियर हो गया, मुज़क्कर बदल गया। आगे चलें, रफा है नसब है के जर है, सब बताएंगे या नासिर बताएंगे, हाँ जी कैसे बदल चला, माशाल्लाह, क्योंकि इस पे दो पेश आए हैं और दो पेश रफा की अलामत है, और चूंकि ये जमा मुकसर है तो जमा मुकसर का एराब हरकत से पता चलता है, और हरकत इसकी दो पेश है तो ये क्या हुआ, रफा हुआ, और इसकी नसब और जर भी बता दीजिए, अनहारुन अनहारन और अनहारिन, माशाल्लाह। आगे चलते हैं, अनहारु मिम्मा इन, अगला इसे मैं जो आपके सामने लिखता हूं वो है माइन, पानी, सही है जी, जी जनाब कौन बताएगा, बहुत आसान है जी सर, आप नाम बता दीजिए अपना, मनवर इमरान जी, ये तो जमा मुकसर, ये जमा मुकसर है तो इसका वाहिद क्या होगा, देखिए जी पानी जो है ना, आपको पता है इंग्लिश में भी कौन सा नाम होता है, हाँ जी वाहिद होता है,
ये कलेक्टिव नाउन होता है जिसमें वाहिद जमा सब एक ही जैसा होता है, सही है? तो अरबी में भी ऐसे ही पानी, उसको कैसे क्वांटिफाई करेंगे, ठीक है, एक पानी और एनीवे, तो वाहिद के लिए भी इस्तेमाल होगा, जमा के लिए भी यही इस्तेमाल होगा। चले इस मसले से तो हम आगे आ जाते हैं, मुजक्कर या मुअन्नस? मुजक्कर। कैसे बदल सर आपको? पानी जो है वो इसको मुजक्कर बना। आपको किसने बताया? शराब के जो नाम है ना, शराब खम्र और जो भी उसके, उसके लिए मुअन्नस, पानी शराब में नहीं आएगा, सही है जी? शराब यानी शराब, हाँ जी, मुज़क्कर कैसे हो गया? देखिए स्टेप्स ना, क्या इसका कोई हकीकी मुज़क्कर होता है? क्या इसमें दामन होता है? क्या अलिफ ममदूदा अलिफ मकसूरा है? क्या होती है अलिफ ममदूदा, बता दीजिए? अलिफ ममदूदा ये होती है, सही है जी? अलिफ ममदूदा क्या होती है? ये होती है, ठीक है, ठीक है, ये भी हो सकती है, नो प्रॉब्लम, जबर जरूरी है, पेश ही हो, लेकिन तनवीन नहीं होती अलिफ ममदूदा, इस पे क्या है? तनवीन है, तो ये अलिफ ममदूदा नहीं है, अलिफ ममदूदा में एक हरकत होती है, सही? हमने ये फॉर्मूला पढ़ा था अलिफ ममदूदा का, सही? तो तनवीन अलिफ ममदूदा नहीं होती, यानी इसमें मुअन्नस की अलामत भी नहीं है। क्या अरब इसको मुअन्नस मानता है? है उसमें समाउन में अर्दुन है, उसमें शमसुन में है, जस्मानी आज़ा के नाम है, हवाओं के नाम है, नहीं तो मुअन्नस नहीं। अब आप बोले हाँ जी मुज़क्कर, सही है, स्टेप्स पूरे होने चाहिए ना, हमारा मकसद एक्सेलेंस से है, मुज़क्कर बोलेंगे आंसर सही है, सही, ठीक है जी, मुज़क्कर हो गया। आगे चलें, एराब क्या है इसकी? जर, माशाल्लाह, कैसे पता चला? हरकत, क्योंकि आपने कहा वाहिद ऐसे में, सही है जी, और मुज़क्कर है, तो इसका जो एराब है किससे पता चलेगा? हरकत से पता चलेगा, और हरकत दो ज़ेर हैं, तो दो ज़ेर जर को जाहिर करती है। रफ़ और नसब क्या होगा? माउन, माउन, माअन, माइन, ठीक है जी, माशाल्लाह। आगे आइए, गैरी आसिनिन, आसिनिन, सही है जी, हाँ जी, एक्सेप्शन, अभी आते हैं, एक्सेप्शन है, नहीं आएगा उसमें, ठीक है, आसिनिन, देखिए जी, आसिनिन जो है मुज़क्कर है, ठीक है, वाहिद लें इसको, और इस हालत कौन सी है इसकी? अराबी जर्री, सही है, और इसका रफा और नसब क्या होगा? आसिनुन, आसिनन और आसिनिन, माशाल्लाह, जिसमें बू नहीं होगी, गैर आसिनिन का मतलब है बू, सही है, बगैर भूखे, जी, ये जो है आसिन जो है इसमें तनवीन आ रही, ठीक है, इसमें है वाहिद है, मुज़क्कर है, एराब क्या है? जर है, कैसे पता चला? दो ज़ेर से पता चला, हरकत से पता चला, और रफ़ा नसब क्या होगा इसका? आसिनुन, आसिनन और आसिनिन। फिर है वह अनहारुन, अनहारुन तो आप कर ही चुके हैं एक बार, फिर आ रहा है अनहार मिन लबनिन, हाँ जी, लबनिन, लबनिन कौन करेगा जी? आप करेंगे, आप नाम बताइए, एहसन अजीज, जी एहसन, लबनिन के बारे में बता दीजिए, वाहिद मुज़क्कर, वाहिद सही, माउन की तरह ये भी वाहिद और मुज़क्कर, क्योंकि इसमें मुअन्नस की कोई अलामत नहीं है, अरब इसको मुअन्नस नहीं मानता, ना इसका कोई हकीकी मुज़क्कर है, तो ये मुज़क्कर हो गया। लबन, अच्छा लबनिन जो है वो अराबी कौन सी हालत है? जर, और इसका रफा और नसब क्या है? लबनुन, लबनन और लबनिन, अपने टेबल में अपडेट कर लीजिए। व अनहारुन, फिर अनहारुन मिन खमरिन, सही जी, खमरिन भी वाहिद है, मुजक्कर है और हालत जर है, तो रफा और नसब क्या हो जाएगा? खमरुन, खमरन, खमरें जर, ठीक है, हाँ जी, हाँ जी, खमरें शराब, सही, शराब,
हाँ करेक्ट माशाल्लाह एक्सीलेंट. तो ये मुजक्कर नहीं होगा, ये मुअन्नस होगा. क्यों? क्योंकि मुअन्नस सिमाई है. सही है जी, ये मुअन्नस सिमाई है. इसको अरब मुअन्नस मानते हैं शराब के नाम मानो को. तो ये मुजक्कर हरगिज भी नहीं है. क्या है ये? मुअन्नस है. ठीक है जी. और उसकी मिसाल क्या है उसकी आगे आगे पता चलेगी, लेकिन अभी हमने वो पढ़ी नहीं, इसलिए अभी हम उसको डिस्कस नहीं करेंगे. ये मुअन्नस से कन्फर्म भी हो जाता है आगे से, लेकिन अभी हम उसको डिस्कस नहीं करेंगे. अगला इस्म है लतातिन. इससे कन्फर्म होता है, लेकिन अभी हम उसको डिस्कस नहीं करते कि कन्फर्म क्या. लतातिन, हाँ जी, लतातिन के बारे में कौन बताएगा? कामरान बता दीजिए. वाहिद है. ठीक है जी. मुअन्नस कैसे बचा? ताम ताम होता है. ठीक है जी, मुअन्नस हो गया. और हालते हालते जर है, दो जेर है. उसकी हालते रफा और नसब क्या होगी? लद्दतुन लद्दतन और लद्दतिन. सही है जी. आगे इसमें लिशारिबीना. तो अभी हम लिल को अलग कर देते हैं, क्योंकि दो ये दो कलमात हैं, लाम अलग है और अशारिबीना अलग है. और अल की अभी हमने पढ़ा नहीं, हम इसको लिखते हैं शारिबीना, पीने वालों के लिए. सही है जी, शारिबीना. हाँ जी, अब हाथ उठाएं और सब नहीं बोलेंगे. शारिबीना शारिबीना. शारिबीना. सालिहूना सालिहीना शारिबूना शारिबीना. माशाल्लाह एक्सीलेंट. मुज़क्कर है मुअन्नस है, पता ही चल गया हमें. ईना से उन्होंने तो मुज़क्कर किया है. सही थी, मुअन्नस की सामने शारिबीना. मुज़क्कर जमा सालिम, रफा नसब जर. या तो नसब है या जर है. अभी हमने सीखा नहीं है कि नसब जर की पहचान कैसे करनी है. तो हम इसको नसब जर दोनों मान लेते हैं. और इसका रफा क्या होगा? शारिबूना शारिबूना शारिबीना शारिबीना. जब आगे चलेंगे तो आपको पता चलेगा इंशाल्लाह ये हालत जर में इस्तेमाल हुआ है. ठीक है. वअनहारुन, फिर अनहारुन. मिन असलिन. सही है, असलिन. तो असलिन शहद. जी जनाब, असलिन कौन बताएगा नाम? मोहम्मद पाशा. जी बता दीजिए. ठीक है, वाहिद मुज़क्कर है. आगे हालत जर में कैसे पता चला आपको? दो रोज देख के पता चला. और उसका रफा नसब भी बता दीजिए. असलुन असलन असलिन. ठीक है जी. वलहुम फीहा मिन कुल्लि थमरात. सही थी. अब अथमरात ही है, लेकिन अभी हमने क्योंकि अल पढ़ा नहीं है तो मैं आपके सामने उसका नकरा लिखता हूँ. थमरातिन थमरातिन थमरातिन. हाँ जी. और कोई महबूब भाई? वाहिद. कैसे पता चला वाहिद? कोई बात नहीं, आप बताएं हमने सोचा कैसे. तिन से, तिन तो तामा गुदा वाली होती है वाहिद. ये बड़ी ता है. देखें आतुन आतिन आतिन कहाँ है ये सामने? सबनी सबनी सबनी. जी महबूब. हाँ जी. जमा कौन सी? सालिम में मुज़क्कर या मुअन्नस? सबने बता दिया. सही, जमा सालिम मुअन्नस की साउंड है. आतुन आतिन आतिन. तो कौन सी साउंड आई है? आतिन साउंड आई है ना. आतिन साउंड यानी नसब है या जर है? नसब भी हो सकता है, जर भी हो सकता है. अभी हम कुछ नहीं कह सकते इस स्टेज पर.
सही है जी। तो नसब और जर है तो आपने रफा बना दी, क्या होगी? समारातुन समारातुन समारातिन समारातिन, सही जी। जब आगे जाएंगे तो हमें पता चलेगा कि ये भी हालत जर में है। वह मगफिरतुन मगफिरतुन मगफिरतुन, हाँ जी हाथ उठा लीजिए, इरफान भाई बता दीजिए। मगफिरतुन मगफिरतुन वाहिद है, मुसन्ना है, जमा है? ता मरबूता वाहिद में ही आती है, बस ता मरबूता देखिए ना, तुम्हें शक नहीं होना चाहिए आपको कि वाहिद मुसन्ना है, सही? वाहिद मुज़क्कर मुअन्नस उर्दू में नहीं सोचिएगा, बोले मग़फ़िरत जो वो होती है या नहीं, उर्दू में नहीं सोचना, अरबी में। अरबी में ता मरबूता अगर इसम में नजर आए तो क्या होता है? वो मुअन्नस होता है ना, तो क्या होगा? मुअन्नस हो गया, ठीक है जी, माशाल्लाह। वाहिद हो गया, मुअन्नस हो गया। रफ़ा नसब जर, रफ़ा मग़फ़िरतुन, नसब जर क्या होगा? मग़फ़िरतन वो मग़फ़िरतिन, कमन हुआ खालिदुन, जैसे खालिदुन जो है वो भी लिख लेते हैं, सही है जी, खालिदुन खालिदुन, हाँ जी खालिदुन, करेंगे नाम बता दीजिए, मोहम्मद मुअज्जम, हाँ जी खालिदुन, वाहिद मुज़क्कर, माशाल्लाह जबरदस्त, रफा हालत रफा में, तो नसब और जर, नसब खालिदुन खालिदन खालिदिन, माशाल्लाह। आपसे एक सवाल और है, क्या खालिदुन से आप मुसन्ना बना सकते हैं? सब नहीं बोलेंगे, बताइए। खालिदतुन मुसन्ना, मुअन्नस नहीं, मुसन्ना डुअल डुअल, खालिदानी माशाल्लाह, खालिदानी, नसब और जर भी बता दीजिए, खालिदैनी खालिदैनी खालिदैनी, माशाल्लाह। जमा सालिद भी बना सकते हैं हम खालिदुन से, खालिदुन से मुअन्नस बना सकते हैं, बना चुके हैं, बनाइए फिर से मुअन्नस, खालिदतुन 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 से मुसन्ना बना सकते हैं डुअल, मुअन्नस का खालिदतानी, नसब और जर खालिदैनी, ता का चला गया, खालिदतानी खालिदतैनी, देखें मुस्लिमतानी मुस्लिमतैनी, खालिदतैनी खालिदतैनी, जमा सालिम रहेगी खालिदतैनी, सही, अब रहेगी जमा सालिम मुअन्नस की, तो खालिदतुन से जमा सालिम क्या बनेगी? मुअन्नस खालिदातुन खालिदातुन खालिदातिन खालिदातिन, माशाअल्लाह तबारकअल्लाह बारकअल्लाह फी। लेकिन ऐसे ही आपने तीनों टॉपिक्स को कनेक्ट करना है, सही है, कि कोई भी इसम आए आपने पूरा घुमा लेना उसको, ठीक है। जब ऐसे पहचान हो जाएगी तो इंशाअल्लाह आपके लिए बहुत आसानी। कमन हुआ खालिदुन फिन्नारी वसुकु माअन हमीमन, माअन, लेकिन माउन आ चुका है, माइन आ चुका है आपने, माउन माअन माइन, तो यहाँ पे आ रहे माअन, कौन सी हालत है? नसब में हमीमन, सही लिख देते हैं, सही, हमीमन हमीमन, हाँ जी वाहिद है, मुज़क्कर है और नसब में है, रफा और जर क्या होगी? हमीमुन हमीमन, नसब हो गया, हमी मिन जर हो गया, माशाल्लाह। देखिए जी अल्हम्दुलिल्लाह आपको एराब की पहचान जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह हो गई है, आपके सामने वाहिद अस्मा भी आए, मुसन्ना भी आए, सही थी, मुसन्ना आए नहीं लेकिन हमने बना लिए खालिदुन से, ठीक है जी, मुज़क्कर भी आए, मुअन्नस भी आए, जमा सालिम भी आए, जमा मुकस्सर भी आई, जमा मुअन्नस
جو ہے سالم کی ہے. ٹھیک ہے جی, الحمدللہ پہچان ہو گئی ہے. ابھی یہی ڈیزائر ہے آپ سے, آپ اس ٹاپک کو ریوائز ضرور کریے گا. اب ہم, یہ تو تھا پورا پچھلی کلاس کا ٹاپک, صحیح ہے نا, یہ ہم نے سب پچھلی کلاس پڑھا تھا, اب تک کچھ نیا نہیں پڑھا, صحیح. لیکن اس کو پکا کرنا بہت اہم تھا, ہم نے الحمدللہ اس کو کر لیا. اب جو ہے وہ, اب جو ہے ہم اپنے اعراب کے ٹاپک کو تھوڑا سا آگے لے کے چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اعراب میں مزید کیا ہے ہمارے جانے. ہاں وہ جو تام مربوطہ والا فارملا, ہاں وہ اس میں صفت کے لیے تام مربوطہ والا. ہاں جی, ہاں جی صفت ہے نا وہ, خالدون یعنی ہمیشہ رہنے والا, صحیح جی, ہمیشہ رہنے والا تو صفت ہے. ٹھیک ہے, جب آپ احراب کی پہچان کرتے ہیں تو آپ کو یہ پتا چلا کہ احراب کی پہچان کے دو طریقے ہیں, کیا کیا, حرکت سے اور ساؤنڈ سے, حرکت سے اور ساؤنڈ سے. اچھا پھر آپ کو پتا چلا کہ حرکت سے آپ کو جب پتا چلے گا تو واحد ہو, چاہے مذکر ہو چاہے مؤنث ہو, اور جمع مکسر ہو تب بھی حرکت سے پتا چلے گا چاہے مذکر ہو چاہے مؤنث ہو, اور ساؤنڈ سے اس وقت پتا چلے گا جب مثنی ہو یا جمع سالم ہو اور دونوں کیس میں مذکر ہو یا مؤنث ہو. ٹھیک ہے, اچھا مثنی اور جمع سالم اس کا تو بہت سادہ سا فارمولا ہے, اس کی ساؤنڈ ہے جو ہمیشہ وہی رہتی ہے, آنی آئی نی اونا اینا آ تو نہ, یہی ساؤنڈ ہے جو رہے گی ہمیشہ. اب یہ جو واحد اور جمع مکسر ہے نا, اس کی ابھی تک جو آپ نے مثالیں دیکھی ہیں وہ آپ نے دیکھی جیسے مثال مسلمون, ٹھیک ہے, نصب کیا تھا مسلمن اور جر کیا تھا مسلم, پھر آپ نے دیکھا مؤنث بنا مسلمتن مسلمتن مسلمتن, جمع مکسر آپ نے دیکھا اقلامن اقلامن اقلامن, کتبن کتبن کتبن, نساءن نساءن نساءن. تو کیا ہمیشہ ایسے ہوگا کہ تنوین آئے اس اسم کے آخر میں؟ آپ نے حرکت سے پہچان کرنا سیکھا ہے نا واحد اور جمع مکسر کو, تو کیا ہمیشہ ایسے ہوگا کہ تنوین آئے؟ تنوین کیا ہوتی ہے, دو پیٹ دو زبر اور دو زیر تنوین کہلاتی ہے, تو کیا ہمیشہ ایسا ہوگا؟ ہاں واحد اور جمع مکسر کی بات کر رہے ہیں, اس کو تو چھوڑ دینا ہے تو فکس ہو گیا, واحد اور جمع مکسر میں کیا ہمیشہ ایسا ہوگا کہ دو پیر دو زبر اور دیر دو زیر آئے؟ ہمیشہ نہیں ہوگا لیکن عموماً ایسا ہے. اب ہم آگے لے کے چل رہے ہیں آپ کو, ان شاء اللہ آگے لے کے چل, تو عموماً ایسا ہی ہوگا, کتنا عموماً ایسا ہوگا, صحیح ہے. تو اس کے لیے ہمیں جو اس اسماء ہیں ان کی تین گروپس پڑھنے پڑیں گے,
صحیح ہے اسماء اعراب کے اعتبار سے تو ہمیں پتہ چلے گا کہ تین گروپس ہیں اسماء کے کتنا عموماً ایسا ہو کہ اس پہ تنوین ہی آئے اور آپ اس کو ان کر کے آرام سے اس کا حالت رفع نصب اور ضمہ آئے تو نوٹ کر لیجئے تقریباً 85% کتنے ہو گئے 85% اسماء جو ہیں عربی میں وہ اسی طرح ہوتے ہیں صحیح تھی حرکت سے ہی ہوں گے یہ سارے ادھر کی بات کریں نا ادھر کی تو ساؤنڈ کی تو ابھی بات نہیں کریں یہ تو ساؤنڈ کو مٹائی دیتے ہیں تاکہ کنفیوژن رہے نہیں صحیح تو 85% اسماء ایسے ہوں گے جس میں تنوین آئے گی مسلمون مسلمن مسلمن مؤمنون مؤمنن مؤمنن کافرون کافرن کافرن کافرتن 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 صالحون صالحن صالحن صالحتن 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 85% اسماء تنوین کے ساتھ آتے صحیح اور ان کی مثالیں بہت ساری کتنے جائیں اب تک ہم نے یہی 85% پڑھے ہم نے جو بھی اسم لیا تنوین کے ساتھ ہی لیا نا تنوین کے بغیر تو کوئی اسم نہیں لیا تو اب تک ہم نے یہی 85% اسماء پڑھے ابھی 85% اسماء جو ہیں تو ان کی خصوصیت کیا ہے آپ نے جو پڑھی آپ نے ابھی مجھے بتایا کہ یہ جو 85% اسماء ہیں ان کی خصوصیت یہ ہے کہ ان پہ تنوین آتی ہے کیا آتی ہے تنوین اور تنوین کیا ہوتی ہے دو پیٹ دو زبر یا دو زیر ان کی علامت ہے تنوین 85% اسماء پوری عربی لینگویج میں جتنے بھی اسم ہیں اس میں 85% تنوین کے ساتھ ہوتے ہیں 85% تنوین کے ساتھ ہوتے ہیں اچھا جی اگر یہ 85% تنوین کے ساتھ ہوتے ہیں تو اس کا مطلب یہ اگر میں آپ کو کوئی اسم دوں تو آپ کا غالب گمان موسٹ لائکلی جو آپ کو سوچنا ہے وہ یہ ہے کہ یہ اسی 85% میں ہی آئے گا کیونکہ 85% ہے نا بہت بڑا ہے باقی تو 15% ہے اس نے بھی ادھر اور ادھر ٹوٹ جانا ہے تو 100 اگر آپ کو اسم دیے جائیں گے اس میں سے 85 تنوین والے ہوں صحیح ہے تو غالب گمان سب سے پہلے ادھر ہی جانا چاہیے کہ تنوین آئے گی اس پہ اچھا ایسے اسماء کو کہتے کیا ہیں صحیح ہے تنوین والے جو اسماء ہیں اس کو کہتے کیا ہیں اس کو عربی میں کہتے ہیں منصرف اسماء کیا کہتے ہیں منصرف اب یہ منصرف کا کیا معنی ہے منصرف اسماء منصرف تصریف سے تصریف ہوتی ہے نا بدلنا صحیح ہے تو یہ منصرف اسماء جو ہے نا انگلش میں ان کو کہتے ہیں فلیکسیبل ناؤنز کیا کہتے ہیں فلیکسیبل ناؤن بھائی فلیکسیبل کیوں ہیں یہ اس کو فلیکسیبل ناؤن کیوں کہتے ہیں دیکھیں جی یہ جو تین اب سنیں جی سب سے اہم بات اب آ رہی ہے یہ جو تین اعرابی حالت ہیں نا رفع نصب اور جر ان تینوں میں ہی اپنی شکل کو بدل لیتے ہیں اس لیے فلی فلیکسیبل ناؤن مسلمن رفع نصب میں جا کے کیا ہو گیا مسلم من جر میں جا کے ہو گیا مسلم من تو یہ جو منصرف اسماء فلیکسیبل ناؤنز ہے نا یہ تینوں اعرابی حالتوں میں رفع نصب جر میں اپنی تین شکلوں کے ساتھ آتے ہیں مسلمن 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 مسلمتن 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 تین اعرابی حالتوں میں تین شکلیں اختیار کرتے ہیں یہ اہم ترین بات ہے تین اعرابی حالتوں میں کیا ہیں وہ تین اعرابی حالتیں کیا ہیں وہ تین اعرابی حالتیں رفع نصب اور جر میں تین شکلیں اختیار کرتے ہیں صحیح ہے جی یہ اہم ترین بات ہے
तो इसका मतलब ये हुआ, अच्छा अच्छा अब आगे जो आने वाले हैं ना वो तीन हालतों में तीन शक्लें अख्तियार नहीं करेंगे, कुछ डिफरेंट इसका मतलब ये हुआ। लेकिन यहां तक बात समझने के लिए अहम तरीन बात, 85% अरबी के अस्मा, अस्मा इसम की जमा है, ठीक है जी, अस्मा मुनसरिफ होते हैं यानी फुली फ्लेक्सिबल होते हैं। फुली फ्लेक्सिबल का क्या माना है, तीन एराबी हालतों में यानी रफा नसब जर में कितनी शक्लें, तीन। रफा में क्या है इसकी शक्ल, मुस्लिमुन। नसब में क्या है, मुस्लिमन। और जर में क्या है, मुस्लिमिन। सही। और एक और बात जो हम पढ़ते आ रहे हैं अब उसको कर भी लेते हैं, हालत नसब में इस्म के साथ अलिफ का इजाफा हो जाता है। ये देखिए अलिफ लगाते ना, लगाते आ रहे जब से, कि हालत नसब में अलिफ का इजाफा होता है। सही है जी, अलिफ का इजाफा। लेकिन इसकी दो एक्सेप्शन है। सही, दो एक्सेप्शन क्या है, अगर इस्म ता मरबूता पे खत्म हो तो उस पे अलिफ नहीं लगता, जैसे अभी हम लगाते भी आ रहे हैं मुस्लिम अदब में कोई अलिफ नहीं लगाते थे, और अगर इस्म जो है वो अलिफ और हमजा पे खत्म हो तो भी उस पे अलिफ का इजाफा नहीं होता, जैसे अभी हमने मा उन से मा अन बनाया तो हमने अलिफ को नहीं लगाया था। इन दो सूरतों के अलावा हर सूरत में नसब में एक अलिफ का इजाफा हो जाएगा। मिसाल के तौर पर हम लेते हैं एक किस्म सालेहुन। अब सालेहुन को जरा देखिए और मुझे बताइए क्या मुनसरिफ है, कैसे पता चला, तनवीन। तनवीन ये सबसे अहम बात है, तनवीन देखी तो आपने बोला जी मुनसरिफ है, आंखें बंद करके मुनसरिफ। सही है, किसी किस्म पे जब तनवीन आ जाएगी तो वो मुनसरिफ है यानी फुली फ्लेक्सिबल है, यानी तीन अराबी सूरतों में तीन शक्लें लेगा, तनवीन देखते ही। सही है, मुनसरिफ, ठीक है जी, मुनसरिफ है तो आपको कंफर्म हो गया, तसल्ली भी हो गई, तीन अराबी शक्लों में तीन अराबी सूरतों में तीन शक्लें। क्या क्या होगी, सालेहुन, सालेहुन में अलिफ लगाऊं क्या, लगेगा बिल्कुल, रस्बी में अलिफ जरूर लगाते हैं, एक्सेप्शन टू वन जर सालेहुन, इसका मुन्नस बना दिए सालेहुन का, सालेहतुन। मुनसरिफ गैर मुनसरिफ है, मुनसरिफ है, तनवीन देखी मुनसरिफ है। सही है जी, सालेहतुन की नस्बी हालत क्या होगी, सालेहा, अलिफ लगाऊं नहीं लगेगा, ता मजबूता जब आ जाए आमद में तो अलिफ नहीं लगता। सही, जली क्या होगी, सालेहा। अब हम लेते हैं माउन। माउन मुनसरिफ है गैर मुनसरिफ है, कैसे पता चला, फ्लेक्सिबल है कि नहीं, अभी गैर मुनसरिफ हमने नहीं पढ़ा लेकिन मुनसरिफ है कि नहीं है, फिर कैसे तनवीन से पता चला, रफा है माउन, नसब क्या होगा, माअन, अलिफ लगाऊं नहीं, क्योंकि अगर आखिर में अलिफ और हमजा आ जाए तो भी अलिफ आखिर में अटैच नहीं होता है। और मा इन, अहम तरीन बात, तीन एराबी हालतों में रफा नसब और जर, तीन एराबी हालतों में तीन शक्लें अख्तियार करते हैं ये मुनसरिफ फ्लेक्सिबल अस्मा। सही है, आपने कहा अच्छा जी 85% तो ये हैं, तो बाकी क्या हैं, आइए जी उसकी मिसाल आपको देता हूं। बाकी पूरी अरबी में 13% कितने, 13% अस्मा ऐसे हैं, पहले मिसाल देता हूं आपके सामने, लिखता हूं जी मैं एक इस्म इब्राहिम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का नाम इब्राहिम, मुसरफ है, कैसे पता चला, तनवीन नहीं है, तो तनवीन जब नहीं नजर आए ना इसे पे यानी मुनसरिफ नहीं, फ्लेक्सिबल नहीं। सही है,
تقریر اہم ترین چیز ہے جسے آپ نے سرچ کرنا ہے. اچھا ابراہیم حالت رفع ہوگی. اب نصب اور جر بنانا ہے. کیا بنانی ہے؟ اب نصب اور جر بنانی ہے. تو میں آپ کو بتاتا ہوں ابراہیم کی حالت نصب ہوگی ابراہیم. ابراہیم اب جر بنانی ہے. ہاں جی میں ہاں جی اس کی جر ہوگی ابراہیم. صحیح ابراہیم. تو آپ کو پتا چلا اچھا نصب اور جر ایک جیسی ہو. جر میں کسرہ اس پہ زیر نہیں آئے گی. تو اب آپ کو پتا چلا اچھا اچھا یہ جو 13% ہے نا فلیکسیبل تو ہے بھائی. رفع میں پیش سے نصب میں زبر نہیں ہو گیا ہوا نا لیکن فلی فلیکسیبل نہیں ہے. جر میں زیر نہیں ہے. صحیح ہے جی. تو آپ کو پتا چلا اچھا فلی فلیکسیبل تو نہیں ہے. تو عربی میں کیا کہتے ہیں ان کو؟ عربی میں ان کو کہتے ہیں غیر منصرف اسماء. کیا کہتے ہیں؟ غیر منصرف. اس میں تبدیلی نہیں ہوتی. اور انگلش میں ہم ان کو کہہ دیں گے سیمی فلیکسیبل ناؤنز. کیا جی؟ سیمی فلیکسیبل. کہ فلی فلیکسیبل تو نہیں ہے. تین اعرابی حالتوں میں تین شکلیں اختیار نہیں کرتے. کتنی شکلیں اختیار کرتے ہیں؟ دو شکل. دو. تین اعرابی حالتوں میں رفع نصب جر میں کتنی شکلیں آئیں آپ کے سامنے؟ ابراہیم ابراہیما ابراہیما. تین اعرابی حالتوں میں دو شکلیں کیا کہلاتے ہیں؟ غیر منصرف کہلاتے ہیں. سیمی فلیکسیبل فلیکسیبلٹی تو دکھائی لیکن پوری فلیکسیبلٹی نہیں دکھائی. جیسے منصرف اسماء تھے وہ تو تین اعرابی حالتوں میں تین شکلیں لے لیتے تھے. جو غیر منصرف اسماء ہیں وہ تین اعرابی حالتوں میں کتنی شکلیں لیں گے؟ صرف دو شکلیں لیں گے. پہچان کا طریقہ بتائیے. کوئی اسم آپ کے سامنے آیا آپ نے پہچاننا ہے منصرف کے غیر منصرف کیسے پہچانیں گے؟ تنوین سے پہچانیں گے. تنوین ہے تو منصرف ہے. تین اعرابی صورتوں میں تین شکلیں. تنوین نہیں ہے اس پہ ایک حرکت ہے تو یعنی غیر منصرف ہے. اور تین اعرابی حالتوں میں دو شکلیں اختیار کریں گے ابراہیم ابراہیما ابراہیما. ٹھیک ہے جی. آپ کے سامنے ایک مثال اور میں لکھتا ہوں. ابھی آپ کے سامنے میں لکھتا ہوں مکہ المکرمہ. مکہ تو لکھتا ہوں. صحیح مکہ تو. آپ نے مجھے یہ بتانا ہے منصرف ہے یا غیر منصرف ہے. کیسے پتہ چلا آپ کو؟ تنوین نہیں ہے اس پہ تو آپ کو پتہ چل گیا غیر منصرف ہے. سیمی فلیکسیبل ہے. اور اسی وقت آپ کے دماغ میں کلک ہو گیا اچھا غیر منصرف ہے. تین اعرابی شکل تین اعرابی حالتوں میں کتنی شکلیں ہیں؟ دو. بتائیے جی مکہ تو مکہ تھا مکہ تھا. ماشاءاللہ ایکسلنٹ. مکہ تو مکہ تھا اور مکہ تھا. ٹھیک ہے جی. تو آپ نے نوٹ کیا کرنا ہے اس کے بارے میں غیر منصرف اسماء کے بارے میں کہ یہ جو ہیں ان پہ تنوین جو ہے وہ نہیں آتی. ایک چیز. دوسری چیز آپ نے نوٹ کرنی ہے کہ تین اعرابی حالتوں میں دو شکلیں. یہ دو اہم ترین باتیں جو اس کے بارے میں لکھ لیجیے. اب یہ کون سے اسماء ہوتے ہیں جو غیر منصرف ہوتے ہیں؟ یہاں اب ہم یعنی بات تو سمجھ میں آ گئی آپ کی. تنوین صاحب پہچان کر لیں گے آرام سے. لیکن ان کے کچھ گروپ ہیں جو الحمدللہ ہماری آسانی کے لیے بزرگوں نے محنت کر کے بنا دیے ہیں. تو وہ گروپس ہم یاد کر لیں گے. ان گروپ میں سے جب کوئی اسم آ جائے گا اس کو غیر منصرف بنا دیں گے اور اس کی دو شکلیں بنائیں گے. صحیح ہے. اور پھر آپ کو پتا چلا اچھا 85-13 کتنے رہ گئے؟ 2% اور بھی ہیں. وہ کیا ہیں؟ وہ انفلیکسیبل ہیں. میں کوئی تبدیلی نہیں آتی چاہے رفع ہو نصب ہو یا جر ہو ایک ہی شکل میں رہتے ہیں. ان کو کیا کہتے ہیں اور ان کی مثالیں کیا ہیں وہ ہم انشاءاللہ جب غیر منصرف کو پورا کر لیں گے پھر اس کی مثالیں بھی دیکھیں گے. بہت اہم ٹاپک ہے. بہت اہم. ٹھیک ہے.
ठीक है, मेरी रिक्वेस्ट है कि इंशाल्लाह अपने को सब आए इस टॉपिक को रिवाइज करके आए, बहुत अहम टॉपिक है, इंशाल्लाह इसको हम कंक्लूड करेंगे। किसी साथी का कोई सवाल? रफा में ये जो ग्रुप है रफा में पेश के साथ ठीक है। सुभान अल्लाह व बिहमदिक अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।